दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बहुत ज्यादा फेमस हुआ फॉक्सटेल का ये स्किन रेडियंस पर्पल क्ले मास्क। दोस्तों मैं हमेशा बोलता हूं क्ले मास्क इज इंपॉर्टेंट। एज अ स्किन केयर एक्सपर्ट आई विल टेल यू दैट वेदर दिस मास्क इज गुड और नॉट, बिकॉज बहुत ज्यादा यूट्यूब पे मैंने वीडियोस देखे हैं जो इस क्ले मास्क को खराब भी बोल रहे हैं। दोस्तों ये क्ले मास्क खराब बिल्कुल नहीं है, इसमें जो इंग्रेडिएंट्स हैं काफी अच्छा है। कॉलिन क्ले है जो आपके फेस से एक्सेस ऑयल, डर्ट, इंप्यूरिटीज को निकालता है, स्किन को रेडिएट बनाता है, लास्ट पोर्स की समस्या है उसको कम करता है विद रेगुलर यूसेज। प्लस इसमें आपको मिलता है ब्राजीलियन पर्पल क्ले मास्क। यस, इट इज एन मार्केटिंग फैक्टर टू attract the customer of the color, but Brazilian purple clay mask also acts as an exfoliant which removes your dead skin cells, making your skin brighter.